क्या तुमने सोचा कभी कभी हमारी हड्डियों में से चटकने की आवाज क्यों आती है? तो देखो, हमारी हड्डियों में जॉइंट्स होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच में एक चिपचिपा सा गाढ़ा लिक्विड जिसे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं। इस लिक्विड का काम होता है कि यह हमारी हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ बनाए, फ्लेक्सिबिलिटी बनाए रखे और हड्डियों को आपस में टकराने से रोके। पर होता क्या है कि जब हम फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं या हमारी हड्डियों को खींचते हैं तो इन जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचेगा और इसकी वजह से उस लिक्विड से एयर बबल बन जाते हैं। तो जब ये बबल बनते हैं और फूटते हैं तब पटापट चटकने की आवाज आती है। कुछ लोग सोचते हैं कि हड्डियों को चटकाने से आर्थराइटिस हो सकता है, हड्डियां कमजोर हो सकती हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है। जब मन करे हड्डियों को खूब चटकाओ।